आप सभी का स्वागत है स्मार्ट स्टडी 98 में। और जो भी इस चैनल पर नए आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबा लें ताकि क्लास का कोई भी अपडेट आपको सबसे पहले मिल पाए। तो जैसे कि हम लोग कहे थे कि 1 जून से जीके का क्लास आएगा, तो आज से जीके का क्लास पर डे शाम को 4 बजे चलेगा और करंट अफेयर्स का क्लास, सबका क्लास का टाइम आपको हम दिखा देते हैं। तो ये देख लीजिए, जैसे मैथ का क्लास है, मैथ का क्लास सुबह में 9 बजे है और जीके जीएस का क्लास शाम में 4 बजे है। डेली करंट अफेयर्स ये पर डे चलेगा आपका मंडे से संडे जितना टोटल डे चलेगा 7 बजे। तो आप लोग सभी टाइम को नोट कर लीजिएगा और चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन देखते हैं क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है, एशियाई एयरगन चैंपियनशिप 2019 भारत ने कितने पदक जीते हैं। एशियाई एयरगन चैंपियनशिप में भारत ने कितने पदक जीते हैं। तो ये आंसर आपको दिख रहा है यहाँ पे, लेकिन कल जो वीडियो आएगा उसमें आंसर नहीं दिखेगा। ये आपका 25 है। एशियाई एयरगन चैंपियनशिप पे 2019 में भारत ने 25 पदक जीते हैं। अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न कहता है, कौन सा जीव ऑक्सीजन के बिना रह सकता है। कौन सा जीव ऑक्सीजन के बिना रह सकता है। तो इसका आंसर होगा अनाएरोबे। ये हमारा आंसर नंबर बी है। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, नासा 2018 अभियान द्वारा शनि के चंद्रमा और धूमकेतु का अध्ययन करने के लिए वेधशाला का नया नाम क्या है। तो इसका नया नाम सोफिया है। ये भी आपका आंसर आपको दिख रहा है। ये आपका आंसर दिख रहा है। ये कल से आंसर आपको नहीं दिखेगा। तो क्या बोल रहा है, नासा 2018 अभियान द्वारा शनि के चंद्रमा और धूमकेतु का अध्ययन करने के लिए वेधशाला का नाम क्या है। तो सोफिया है। अगला प्रश्न पढ़ते। अगला प्रश्न बोल रहा है, मलेरिया को ठीक किया जा सकता है। मलेरिया को ठीक किया जा सकता है किससे। तो क्वीन से। ये भी आपका आंसर दिख रहा था। क्वीन से मलेरिया को ठीक किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन एक औसत वयस्क मानव में लगभग 25 फीट लंबा होता है। तो आप लोग जानते हैं कि ये स्मॉल इंटेस्टाइन है, जिसको बोलते हैं छोटी आंत। और अगला प्रश्न पे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है, मैग्नीशियम, सोडियम, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम, सिलिकॉन, फास्फोरस, सल्फर, क्लोरीन, आर्गन बिलोंग टू द डैश पीरियड ऑफ मॉडर्न पीरियोडिक टेबल। किस पीरियड में ये बिलोंग करता है। तो आप बताइए इसका आंसर। सेकेंड है, फोर्थ है, थर्ड है, फर्स्ट है। तो इसका आंसर आप लोग कमेंट में बताइए। इसका आंसर है थर्ड। अगला प्रश्न बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है, निम्नलिखित में से किस देश ने सितंबर 2018 में दुनिया में पहली बार हाइड्रोजन संचालित ट्रेन शुरू की है। कौन सा देश सितंबर 2018 में दुनिया में पहली बार हाइड्रोजन संचालित ट्रेन शुरू की थी। तो इसका आंसर आपको बताना है कौन है। भारत है, चीन है, जर्मनी है, श्रीलंका है। इस तीनों में से आपको आंसर देना है कौन है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका जर्मनी। अगला प्रश्न बढ़ते। अगला प्रश्न कह रहा है, पहला तत्व कौन है। आवर्त सारणी में पहला तत्व कौन है। आवर्त सारणी मतलब पढ़ते हैं इंग्लिश में, विच एलिमेंट इज द फर्स्ट एलिमेंट इन द पीरियोडिक टेबल। पीरियोडिक टेबल में फर्स्ट एलिमेंट कौन सा होता है। तो ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है। इसका आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन। अगला प्रश्न बढ़ते। अगला प्रश्न कह रहा है, भारत में कौन सी जगह अपनी हीरे की खान के लिए प्रसिद्ध है।
पिलानी, पीलीभीत, पटना या पन्ना। तो आप आंसर दीजिए कमेंट में, हम देख रहे हैं कमेंट को। तो आपका आंसर आएगा पन्ना। पन्ना में जो है हीरे की खान के लिए, पन्ना हीरे की खान के लिए क्या है, प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है इन फूलों में कौन सा पौधा एक लता है। इन फूलों में कौन सा पौधा एक लता है। कौन कौन है, चमेली है, गुलाब है, हिबिस्कस है और सूरजमुखी है। इसमें कौन सा पौधा है जो कि इनमें से इन फूलों में से कौन सा पौधा एक लता है। लता कौन है, तो इसका आंसर होगा हमारा चमेली। अगला प्रश्न बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है ध्वनि एक माध्यम में यात्रा करती है। ध्वनि एक माध्यम में यात्रा करती है, तो कौन माध्यम में यात्रा करती है। साउंड ट्रेवल्स इन अ मीडियम एज ए सीरीज ऑफ कंपैरिजन एंड रिफ्रैक्शन। ध्वनि एक माध्यम में यात्रा करती है। किस माध्यम में यात्रा करती है, तो कंप्रेशन और रिफ्रैक्शन की श्रृंखला में। अगला क्वेश्चन क्या है, देख रहे हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा बैंक राष्ट्रीयकृत है। ये आपका आंसर यहाँ दिख रहा था, तो इसका आंसर हो गया बैंक ऑफ बड़ौदा, देना और इलाहाबाद, तीनों इसका जो है आंसर है। क्या कह रहा था क्वेश्चन, देख लीजिए। निम्नलिखित में से कौन सा बैंक राष्ट्रीयकृत है। राष्ट्रीयकृत बैंक तो कौन कौन है, देना बैंक है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, इलाहाबाद है, तीनों है। ठीक है। अगला प्रश्न क्या है, देखते हैं। ओलंपिक ध्वज में 5 परस्पर जुड़े छल्ले क्या दर्शाता है। ओलंपिक ध्वज में 5 परस्पर जुड़े छल्ले क्या दर्शाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा महाद्वीप या पहाड़ या खेल या महासागर क्या दर्शाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा महाद्वीप। ये जो है महाद्वीप को दर्शाता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, ध्वनि किस माध्यम में अधिकतम यात्रा कर सकता है। अधिकतम ध्वनि किस माध्यम में अधिकतम यात्रा कर सकता है, तो कौन कौन ऑप्शन है। सॉलिड है, तरल है, गैसों और तरल पदार्थों के समान गति और गैसें किसमें है, तो देख लेते हैं। इसका आंसर होगा ठोस में। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है इनमें से किस पौधों में बहुरंगीन पत्तियां होती है। इनमें से किस पौधों में बहुरंगीन पत्तियां होती हैं, तो इसका आंसर होगा, आप पहले आंसर बताइएगा। तो 4 ऑप्शन दिया हुआ है, जैस्मीन, क्रोटोन, हिबिस्कस और तुलसी, तो इसमें होगा क्रोटोन। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, एक ही तत्व विभिन्न तत्वों का परमाणु मिलकर एक डैश बनाता है। एटम्स ऑफ द सेम एलिमेंट और डिफरेंट एलिमेंट्स कैन ज्वाइन टुगेदर टू फ्रॉम ए एन, तो इसका आंसर होगा, आंसर आपको बताना है पहले कमेंट में। ऑप्शन कह रहा है मॉलिक्यूल, इलेक्ट्रॉन, आयन, प्रोटॉन, तो इसका ऑप्शन आंसर होगा अणु। एक ही तत्व विभिन्न तत्वों के परमाणु मिलकर एक क्या बनाते हैं, तो अणु बनाते हैं। अगला क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से किस ईंधन का उपयोग ताप विद्युत संयंत्रों में नहीं किया जाता है। विच ऑफ द फॉलोइंग फ्यूल्स इज नॉट यूज टू इन थर्मल पावर प्लांट। थर्मल पावर प्लांट में किस ईंधन का उपयोग नहीं किया जाता है, तो इसका आंसर आपको बताना है। कौन कौन ऑप्शन है देखिए, न्यूक्लियर गैस है, ईंधन तेल है, यूरेनियम है, कोयला है, तो इसका आंसर होगा यूरेनियम।
यूरेनियम जो है थर्मल पावर प्लांट में यूज नहीं किया जाता है। अगला प्रश्न बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है, वाहनों में कौन सा उपकरण पेट्रोल या डीजल को हानि रहित गैसों के कारण जहरीली गैसों में परिवर्तित करता है। वाहनों में कौन सा उपकरण है जो पेट्रोल या डीजल को हानि रहित गैसों के कारण जहरीली गैसों में परिवर्तित करता है? तो ऑप्शन आपका है इन्वर्टर, रेडिएटर या क्रिस्टलिक कन्वर्टर या कार्बोरेटर। तो आपका आंसर हो जाएगा उत्प्रेरक कन्वर्टर, जिसको बोलते हैं क्रिस्टलिक कन्वर्टर। अगला प्रश्न बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है, कौन सा एजेंट संवेदना या स्थानीय या सामान्य नुकसान पैदा करता है? तो क्या बोल रहा है क्वेश्चन, फिर समझते हैं। कौन सा एजेंट संवेदना का स्थानीय या सामान्य नुकसान पैदा करता है? तो ऑप्शन आपका है रक्त, ग्लूकोज, ऑक्सीजन, एनेस्थेटिक। तो इसका आंसर आपको बताना है। इसका आंसर होगा एनेस्थेटिक। ये आपका क्वेश्चन था, कुछ 20 क्वेश्चन था इम्पोर्टेंट। ये पर डे शाम को 4 बजे आएगा, तो आपको 4 बजे पर डे लाइव मिलेगा। ये देख लीजिए, टाइम भी देख लीजिए। टाइम में क्या कह रहा है, बताए थे कि 9 बजे मैथ का क्लास है, आप नोट कर लीजिएगा। जीके क्लास शाम में 4 बजे है और डेली करंट अफेयर्स सुबह में 7 बजे है, जो कि करंट अफेयर्स पर डे चलेगा। इसमें जो ये नहीं है कि संडे और सैटरडे और संडे बंद रहेगा, इसमें क्लास पर डे चलेगा। सिर्फ और सिर्फ मैथमेटिक्स और जीके जो है मंडे टू फ्राइडे चलेगा। अगर क्लास अच्छा लगा होगा तो एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। चलिए बाय, धन्यवाद।